नमस्ते, ओम नमः शिवाय। आज का इस वीडियो का टॉपिक है योगा फॉर स्नोरिंग। तो खर्राटे या स्नोरिंग को कंट्रोल करने के लिए आज इस वीडियो में कुछ योग अभ्यासों के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि स्नोरिंग या खर्राटे होता क्या है और वो किस लिए होता है। तो आइए शुरू करते हैं। ब्रीदिंग पैसेज या श्वास की नली में एयर ब्लॉकेज खर्राटे या स्नोरिंग का कारण बनती है। स्नोरिंग तब होती है जब नींद में एयर वे का सॉफ्ट टिश्यूज वाइब्रेट करना लग जाता है, तब आपका स्नोरिंग होते हैं। जब हम सोते हैं, खासकर गहरी नींद में, तब हमारे गले का, जीभ का और जो सॉफ्ट पैलेट है वहाँ का मसल रिलैक्स्ड कंडीशन में होते हैं। लेकिन अगर आपका मसल का टोन कमज़ोर है, तब उस केस में जो मसल्स है वो इजीली कोलैप्स कर जाता है, और जैसे ही कोलैप्स होता है तो आपका एयर वो है नैरो हो जाता है। नैरो होने की वजह से, नैरो होता है आज आइदर पार्शियली या फुल्ली। तो नैरो होने की वजह से जब हम श्वास लेते हैं तो ठीक से श्वास जा नहीं पाता अंदर, मतलब एक एयर फ्लो टर्बुलेंस होता है। और उस टर्बुलेंस की वजह से एयर वो में जो सॉफ्ट टिश्यूज होता है, चाहे वो उवुला हो या फिर सॉफ्ट पैलेट हो या गले का मसल हो, वो सॉफ्ट टिश्यूज वाइब्रेट करना लग जाता है, और उसी की वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसी को हम कहते हैं स्नोरिंग या खर्राटे। अब खर्राटे का कारण क्या होता है उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला है कि स्ट्रेस। तो स्ट्रेस एक बहुत मेजर फैक्टर है। जब हम स्ट्रेस में होते हैं तो मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होता है और एयर वे भी कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है, तो उस केस में भी आपका खर्राटे या फिर स्नोरिंग हो सकते हैं। नेक्स्ट कारण है ऑब्स्ट्रक्टेड नेसल एयरवेज। सर्दी, एलर्जी और डेविएटेड नेसल सेप्टम, उसकी वजह से भी आपका एयर वे में रुकावट हो सकता है, ब्लॉकेजेस हो सकता है, तो उसकी वजह से आपका स्नोरिंग हो सकता है। फिर है पोर मसल टोन या फिर मांसपेशियों का कमजोरी। अगर आपका मसल टोन बहुत ही खराब है तो उस केस में इजीली गले का, सॉफ्ट पैलेट का, जीभ का जो मसल है वो इजीली कोलैप्स कर जाता है, जिसके वजह से एयर वे ब्लॉकेज होता है और उसकी वजह से आपका स्नोरिंग होता है। फिर नेक्स्ट कारण होता है ओबेसिटी या मोटापा। ओबेसिटी का वजह से गर्दन, गले के आसपास जो एक्सेस फैट या चर्बी होता है उसकी वजह से आपका एयर वे कॉम्प्रेस हो जाता है। तो जैसे ही कॉम्प्रेस होगा तो ऑब्वियसली वो नैरो हो जाएगा, तो उसकी वजह से भी आपका स्नोरिंग का प्रॉब्लम हो सकता है। तो इसीलिए वज़न को हमेशा कंट्रोल में रखना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट रीज़न है स्लीप पोजीशन। आप किस पोजीशन पर सो रहे हो। अगर आपका मसल टोन खराब है, मसल कमज़ोर है, तो उस केस में जब आप सुपाइन पोजीशन पे सोते हो, जैसे सुपाइन मतलब पीठ के बल जब सोते हो, तो बहुत ही इजीली गले का मसल या फिर सॉफ्ट पैलेट का मसल कोलैप्स कर जाता है। तो उस केस में अच्छा होगा कि आप एक लेटरल साइड में सोए। लेफ्ट साइड में सोए तो बहुत ही अच्छा है, तो आप एक लेटरल साइड पकड़ लो और उसी में सो जाओ। तो यह हो गया सोने का पोजीशन। नेक्स्ट रीज़न जो है वो है अल्कोहल कंजम्पशन या फिर शराब। तो अल्कोहल कंजम्पशन से आपका मसल का टोन खराब होता है, तो इसकी वजह से भी स्नोरिंग का प्रॉब्लम हो सकता है। नेक्स्ट कारण है स्लीप एपनिया। तो स्लीप एपनिया एक सीरियस कंडीशन है। जब आप सोते हो या फिर सोने के दौरान, नींद के दौरान आपका श्वास का आना जाना एक्चुअली बंद हो जाता है, और स्लीप एपनिया में स्नोरिंग एक कॉमन सिम्टम्स है। तो इसीलिए डॉक्टर से हमेशा जांच करवाइए और डॉक्टर से पता कीजिए कि आपका स्नोरिंग का एक्चुअल कारण क्या है। तो ये हो गया स्नोरिंग क्या होता है और कैसे होता है और उसका कारण क्या है। अब बात करते हैं कि योग अभ्यासों का स्नोरिंग पे क्या इफेक्ट है और योग का अभ्यास किस तरीके से आपको मदद कर सकता है। तो जब आप योग का अभ्यास करते हो, चाहे वो कुछ आसन हो, स्पेसिफिक आसन हो
या फिर ब्रीदिंग प्रैक्टिस कुछ स्पेसिफिक प्राणायाम हो या फिर मुद्राएं हो, तो आपका पूरे चेहरे का, गले का, जीभ का, अपर पैलेट, जॉस का जो मसल है उसका टोनिंग बहुत अच्छा हो जाता है। और जब मसल का टोनिंग इम्प्रूव हो जाता है तो आपका ये जो स्नोरिंग का प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे कम होने लगता है। तो आइए देख लेते हैं कुछ योग का अभ्यास। अब हम कुछ योग के अभ्यासों के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो आसन या फिर जो भी प्रैक्टिस हम करेंगे या फिर मैं डेमोन्स्ट्रेट करूँगा वो मैं एक ही राउंड डेमोन्स्ट्रेट करूँगा और 10 काउंट तक मैं होल्ड करूँगा। लेकिन आप लोग हर प्रैक्टिस को 3-3 राउंड करके कर सकते हो। तो पहला आसन है अर्धचक्रासन। सम स्थिति में खड़े होना है। जॉइन बोथ द लेग्स टुगेदर, हैंड्स बाय द साइड ऑफ योर बॉडी, एक्सपैंड योर चेस्ट एंड रोल बैक योर शोल्डर। दोनों हाथ को कमर के दोनों पास रखना है। एज यू इनहेल पुश योर लोअर बैक फॉरवर्ड, देन आर्च बैक, देन ड्रॉप योर हेड बैक एंड मेंटेन विथ नॉर्मल ब्रीथिंग। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 10 के बाद श्वास लेते हुए वापस नॉर्मल पोजीशन पे आ जाइए। देन एक्सेल, ड्रॉप योर बोथ द पाम बाय द साइड ऑफ योर बॉडी। तो ये जितना भी प्रैक्टिस हम लोग अभी करने वाले हैं बेसिकली बैक बेंडिंग प्रैक्टिस होगा। तो उसमें आपका नेक का और अपर बॉडी का जो मसल है उसका टोनिंग बहुत ही अच्छा होने वाला है। इसीलिए ये सारे प्रैक्टिस स्पेसिफिकली जो भी आसन हम दिखाएंगे वो सारे आसन स्नोरिंग के लिए बहुत ही अच्छा है। नेक्स्ट आसन जो हम करने वाले हैं वो है उष्ट्रासन। तो उष्ट्रासन के लिए सबसे पहले आपको वज्रासन में बैठना है। देन स्टैंड ऑन योर नीज, आपको घुटनों पर खड़े होना है। घुटनों पर थोड़ा सा गैप रखना है। यू कैन मेंटेन द हिप विड्थ डिस्टेंस बिटवीन योर नीज एंड हील्स। देन प्लेस योर बोथ द पाम ऑन द अदर साइड ऑफ योर वेस्ट। जैसे इनहेल करेंगे लोअर बैक को सामने की ओर पुश कीजिए। देन आर्च बैक, बैक बेंड करना है। देन ड्रॉप योर हेड बैक एंड मेंटेन 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ये रहा अर्ध उष्ट्रासन। नेक्स्ट उष्ट्रासन करने के लिए क्या चाहिए, राइट हील विथ राइट हैंड और लेफ्ट हील से लेफ्ट हैंड से लेफ्ट हील को पकड़ना है। देन आर्च बैक, देन ड्रॉप योर हेड बैक एंड मेंटेन 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर आपको वापस आना है। दोनों हाथ को कमर के दोनों पास रखना है। देन बॉडी को स्ट्रेट करना है। जैसे इनहेल करोगे एक्सेल करते हुए फिर वज्रासन में बैठना है। आप इस आसन को भी 3 राउंड तक कर सकते हो। नेक्स्ट जो आसन हम करने वाले हैं वो है भुजंगासन। और भुजंगासन के लिए आपको प्रोन पोजीशन पे सोना है, मतलब आपको पेट के बल सोना है। दोनों पैर एक साथ, दोनों हाथ बॉडी का पास होगा, पाम फेसिंग अप। आप यहाँ पे चिन या फिर फोरहेड ग्राउंड पे रख सकते हो। फिर पहले दोनों हाथ को चेस्ट के दोनों पास में रखना है। प्लेस योर बोथ द पाम बाय द साइड ऑफ योर रिब केज। देन एज यू इनहेल रेज योर अपर बॉडी अप टू द नेवल। अप, क्लोज योर आइज एंड लुक अप एंड मेंटेन 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। देन एक्सेल करते हुए वापस प्रोन पोजीशन पे जाना है। नेक्स्ट हम लोग करने वाले हैं धनुरासन। धनुरासन के लिए दोनों पैर को बेंड करना है। राइट एंकल जॉइंट को राइट हैंड से और लेफ्ट एंकल जॉइंट को लेफ्ट हैंड से पकड़ना है। देन एज यू इनहेल रेज योर बोथ अपर एंड लोअर बॉडी अप। Close your eyes and look up and maintain 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 10 के बाद एक्सेल करते हुए ड्रॉप योर अपर एंड लोअर बॉडी ऑन द ग्राउंड एंड यू कैन रिलैक्स इन मकरासन। नेक्स्ट हम लोग करेंगे सेतुबंधासन। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट आसन है।
तो दोनों पैर को बेंड करना है। यहाँ आपको हिप विड्थ डिस्टेंस मेंटेन करना है नीज और हील्स के बीच। दाएं हाथ से दाएं हील और बाएं हाथ से बाएं हील को होल्ड करना है। आप जैसे ही इनहेल करोगे, रेज योर हिप्स अप एंड मेंटेन। ब्रिंग योर चिन टू द चेस्ट एंड मेंटेन 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 10 के बाद एक्सेल करते हुए ड्रॉप योर हिप्स ऑन द ग्राउंड। अब हम करने वाले हैं चक्रासन। यह भी एक इम्पॉर्टेंट आसन है। स्नोरिंग के बारे में बात करें तो पहले दोनों पैरों को बेंड करना है। प्लेस योर बोथ हील्स क्लोजर टू द हिप्स। अब दोनों हाथ कान के पास रखना है, फिंगर्स पॉइंटिंग टुवर्ड्स यू। जैसा आप इनहेल करोगे, देन फर्स्ट रेज योर लोअर बॉडी अप, देन मिडिल बॉडी, then upper body, then raise your head up and maintain chakrasana. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। इसके बाद एक्सेल करते हुए पहले हेड को डाउन करना है, ड्रॉप करना है ग्राउंड पे, देन अपर बैक, देन मिडिल बैक, देन ड्रॉप योर हिप्स ऑन द ग्राउंड। देन यू कैन रिलैक्स, यू कैन स्ट्रेच योर लेग्स एंड रिलैक्स। फिर आप मत्स्यासन का प्रैक्टिस कर सकते हो। यहाँ पे सिंपल मत्स्यासन काफ़ी है। तो सरल मत्स्यासन करने के लिए पहले तो आप सुपाइन पोजीशन पे सो जाइए, दोनों पैर स्ट्रेच किया हुआ रहेगा, जॉइन बोथ द लेग्स टुगेदर। अब यहाँ पे प्लेस योर बोथ द पाम बाय द साइड ऑफ योर ईयर्स। उंगलियां आपकी ओर फेस के ओर रहेगा। फिर श्वास लेते हुए आपका हाथ का सपोर्ट से, पाम का सपोर्ट से, हथेलियों का सपोर्ट से आपको हेड, क्राउन ऑफ द हेड को आपको ग्राउंड पे रखना है और जो चेस्ट वाला पार्ट है, मिडिल पार्ट ऑफ द बॉडी जो है वो आपका ऑफ द एयर रहेगा, ऑफ द मैट रहेगा। फिर दोनों हाथ को आपको रखना है जंघा पे एंड मेंटेन 1 2 कोहनिया ग्राउंड पे, 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर वापस आपको दोनों पाम को कान के पास रखना है और फिर पाम का सपोर्ट से तो पीठ के बल सो जाना है। देन रिलैक्स। नेक्स्ट हम करने वाले हैं सिंह मुद्रा। और सिंह मुद्रा गले का और जो जीभ है उसका मसल का टोन को बहुत ही बेहतर कर देता है, और जिसके वजह से आपका स्नोरिंग धीरे धीरे ठीक होने लगता है। तो करना कैसे है, आपको वज्रासन में बैठना है। फिर दोनों हाथ को आपको घुटनों पर रखना है, स्पाइन स्ट्रेट रहेगा। इनहेल करना पहले, जैसे एक्सेल करोगे फोर्सफुल एक्सेल करना है, जीभ को जितना बाहर हो सकता है निकालना है। जीभ को निकालने के बाद आपको ठीक टिप ऑफ द नोज, नाक का ठीक आगे आपको देखते रहना है, और दोनों हाथ आपका इस तरीके से होगा, स्ट्रेच किया हो रहेगा फिंगर्स। तो इनहेल, सांस को जितना देर आप बाहर होल्ड कर सकते हो आपको होल्ड करना है। इसके बाद जब और होल्ड नहीं हो रहा है तो आप वापस श्वास ले लीजिए और नॉर्मल पोजीशन पे आ जाइए। इसको आप 5 बार 7 बार 10 बार प्रैक्टिस कर सकते हो। जितना प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा है, उतना आपका गले का, जीभ का मसल का टोन उतना अच्छा हो जाएगा। फिर आप कर सकते हो अग्नि मुद्रा का प्रैक्टिस। अगर मुद्रा का बात करें तो आप किसी भी आसन में बैठ सकते हो, चाहे वो वज्रासन हो या फिर कोई भी मेडिटेटिव पोस्चर हो। तो आपका जो अनामिका है, अनामिका का जो टिप होगा उसको रखना है आपका थंब का नीचे, ठीक थंब का नीचे रखना है। बाकी तीनों उंगलियां जो है वो एक्सटेंडेड रहेगा, रिलैक्स्ड रहेगा। तो इस मुद्रा को आप होल्ड कर सकते हो 10-10 मिनट। दिन में 2 बार आप जरूर कीजिए, 10-10 मिनट होल्ड कीजिए। और इस मुद्रा का नाम है अग्नि मुद्रा। और अग्नि मुद्रा कफ का जो इम्बैलेंस है उसको
ठीक करता है तो आपका मोटापा कम होता है, और क्योंकि मोटापा एक कारण है स्नोरिंग का, तो इसलिए यह मुद्रा बहुत इंपॉर्टेंट है। आप बात करते हैं प्राणायाम के बारे में, कौन सा प्राणायाम का प्रैक्टिस आप कर सकते हो। तो हम आज इस वीडियो में बात करेंगे अनुलोम विलोम प्राणायाम के बारे में, उज्जयी प्राणायाम, और तीसरा है भ्रामरी प्राणायाम। अनुलोम विलोम करने के लिए पहले लेफ्ट हैंड से आप चिन्ह मुद्रा ले लीजिए और राइट हैंड से पहला 2 उंगली को बेंड कर लीजिए इस तरीके से। ये आपका मुद्रा बन गया। इसका नाम है प्रणव मुद्रा, नासिका मुद्रा, नासाग्र मुद्रा, विष्णु मुद्रा, एक ही है। अब एक्सेल कीजिए, पहले लंग्स को खाली कीजिए, फिर थंब से, अंगुष्ठा से राइट नोस्ट्रिल को क्लोज कीजिए और बाएं नोस्ट्रिल से श्वास लीजिए। फिर लेफ्ट नोस्ट्रिल को बंद कीजिए और राइट नोस्ट्रिल से श्वास को छोड़िए। फिर राइट नोस्ट्रिल से इनहेल कीजिए, फिर राइट नोस्ट्रिल को क्लोज करके लेफ्ट नोस्ट्रिल से एक्सेल या श्वास को छोड़ दीजिए। तो यह हो गया एक राउंड। तो आप इसका 10 राउंड तक प्रैक्टिस कर सकते हो और ये बहुत ही अच्छा प्रैक्टिस है स्नोरिंग का पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर करेंगे उज्जयी। तो उज्जयी प्राणायाम करने के लिए आपको गले का मसल को आपको कॉन्ट्रैक्ट करके रखना है, और जब आप कॉन्ट्रैक्ट कर पाओगे उस कंडीशन में जब आप इनहेल करोगे या फिर एक्सेल करोगे तो एक हिसिंग नॉइस के साथ इनहेल एक्सेल होगा, एक साउंड होगा गले में, और वो प्राणायाम यानी उज्जयी आपका गले का मसल को या फिर मसल टोन को इम्प्रूव करने वाला है। तो मैं उज्जयी का सिंपल वर्जन डेमोन्स्ट्रेट करता हूँ। तो यह रहा उज्जयी का बहुत ही सिंपल वेरिएशन। तो इसको भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो, ये भी उतना ही इफेक्टिव है आपका स्नोरिंग को ठीक करने के लिए। अब हम करेंगे भ्रामरी प्राणायाम। तो भ्रामरी प्राणायाम स्ट्रेस रिलीफ के लिए बहुत ही अच्छा प्राणायाम है, और अगर आपका नींद गहरी नहीं हो रही है तो उस केस पे आप सोने से पहले भ्रामरी का प्रैक्टिस ज़रूर कीजिए। तो भ्रामरी प्राणायाम करने के लिए षण्मुखी मुद्रा आप ले लीजिए। प्लग योर बोथ द ईयर्स विथ योर थंब। इंडेक्स फिंगर को रखना आईब्रो पे, देन मिडिल फिंगर ऑन योर आईज, रिंग फिंगर बाय द साइड ऑफ योर नोस्ट्रिल एंड लिटिल फिंगर बाय द साइड ऑफ योर लिप्स। जैसे इनहेल करना है पूरा लंग्स को फिल कीजिए इनहेल्ड एयर से। जब आप एक्सेल करोगे तो आपको लो पिच में हमिंग साउंड प्रोड्यूस करना है, लाइक ए हनी बी। तो आप इस तरीके से 10 राउंड भ्रामरी का प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ये था खर्राटे या स्नोरिंग को कंट्रोल करने के लिए या ठीक करने के लिए कुछ योग का अभ्यास। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। नीचे कमेंट बॉक्स में आपका कोई क्वेरीज हो तो ज़रूर पूछिए। और अगर किसी को
इस वीडियो का ज़रूरत है तो शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्ते। ओम नमः शिवाय।